लड़की अपने ससुर से पोंछा लगवाती है और तभी उसका पति आ जाता है। पति को अंदर आता देख लड़की अपने ससुर के पैर दबाने लगती है। ये देख पति बहुत खुश होता है। थोड़ी देर बाद पति वहां से चला जाता है। वो व्यक्ति सोचता है और अपने बेटे के पास जाता है और उसे एक चिट्ठी देता है। बाहर जाकर वो व्यक्ति उस चिट्ठी को पढ़ता है कि बेटा, तेरे जाने के बाद तेरी बीवी मुझे बहुत टार्चर करती है। वो व्यक्ति वापस आता है और अपनी बीवी को डांटता है। दोस्तों, अगर आप भी अपने पापा से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।